एक छोटे गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसके पास एक मुर्गी थी जो कभी अंडा नहीं देती थी। फिर भी किसान रोज उसे प्यार से दाना खिलाता था। एक दिन चमत्कार हुआ। मुर्गी ने बहुत सारे अंडे दिए। कुछ दिनों बाद उनमें से प्यारे प्यारे चूजे निकले। किसान की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। लेकिन एक रात एक सांप आया और मुर्गी को खा गया। किसान रो पड़ा, पर उसने चूजों को संभाला और बोला, तू गई पर तेरे बच्चे मेरी ताकत है। और वो रोज उन चूजों को प्यार से पालने लगा। किसान फिर भी रो रहा था, क्योंकि उसे